हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू सोनिया सिग्नेचर डिशेस। आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही हेल्दी न्यूट्रिशियस हलवा की रेसिपी जो कि वेट लॉस करने में भी बहुत ही गुणकारी है। ये सादे हलवे की रेसिपी नहीं है, ये है मिलेट हलवा की रेसिपी। ये है ज्वार यानी सोरगम हलवा जो कि ग्लूटेन फ्री होता है। और ज्वार के बेनिफिट्स कुछ ऐसे हैं कि ये मिलेट होने की वजह से इसमें हाई फाइबर कंटेंट होता है, वेट लॉस में हेल्प करता है, प्रोटीन में बहुत ही रिच होता है, मिनरल्स और विटामिन से पावर पैक्ड होता है, डायबिटिक पेशेंट्स के लिए अच्छा है और ग्लूटेन फ्री है और ये वेट लॉस के लिए तो बहुत गुणकारी है। तो चलिए देखते हैं ये गुणकारी रेसिपी। अभी फ्रेंड्स इसमें डालेंगे घी, क्योंकि हलवा घी के बिना अच्छा नहीं बनता। उसी के साथ इसमें डालेंगे ज्वार का आटा। इंग्रेडिएंट्स लिस्ट एक बार देख लीजिए और ड्राई फ्रूट्स आपको जो पसंद है वो। ये सब डाल के लो फ्लेम पे कंटिन्यूअसली ऐसे इसको मिक्स करते रहना है। इसको याद रखें कि बर्न नहीं होने देना है, लो फ्लेम पे ही भुने। 2 मिनट हो गए हैं, किशमिश भी फूल गई है। अभी इस समय पर आपको इसमें डालना है दूध, लेकिन दूध थोड़ा थोड़ा करके डालें क्योंकि सारा एक साथ डाला तो इसमें गांठें पड़ सकती है। थोड़ा थोड़ा डालें, थोड़ा थोड़ा मिक्स करें, यानी आपका हलवा जो है वो इवनली अच्छी तरह बन जाएगा। अभी हलवे ने दूध सोख कर लिया है और थोड़ा सा दूध डालेंगे इसमें और एक लम्पलेस मिश्रण में इसको अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अभी इसकी कंसिस्टेंसी परफेक्ट आई है जैसे कि शीरे की होती है। यहाँ पे मुझे 3/4 कप मिल्क लगा है, 1/4 कप बाकी है। अभी फ्रेंड्स कुछ मिनटों के बाद इसमें डालूंगी गुड़ और शुगर। यहाँ पे ऑर्गेनिक गुड़ लिया है जो कि हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। आप कोई भी गुड़ ले लीजिए और इसको अच्छी तरह से मिक्स करें और 5 मिनटों तक इसको ऐसे ही मिक्स करते रहना चाहिए। देखिए अभी 5 मिनटों के बाद ये थोड़ा कुक हो गया है। लो फ्लेम पे ही रखना है आपको गैस, ये याद रखिए। अभी इसमें मैं डालूंगी 1 टेबलस्पून ग्रेटेड एप्पल। एप्पल नहीं है आपके पास तो आप इसमें बनाना स्मैश करके या पाइनएप्पल भी स्मैश करके 1 टेबलस्पून डाल सकते हैं। इसका स्वाद बहुत ही सुंदर आता है। डाल के फिर से 2-4 मिनट कुक कीजिए। 4-5 मिनट हो गए हैं और देखिए हमारा जो हलवा है वो पैन छोड़ रहा है और घी भी रिलीज हो रहा है, तो हलवा बन चुका है। ऊपर से आप घी डाल सकते हो, ऑप्शनल है। तो फ्रेंड्स ये एक अनोखी रेसिपी ज्वार हलवा की जो मिलेट रेसिपी है, वेट लॉस रेसिपी है, आपको कैसी लगी मुझे अवश्य बताएं। और अगर कोई गेस्ट आ रहे हो या भगवान को भोग लगाना हो तो भी ये हलवा बहुत ही झटपट बन जाता है। रेसिपीज लाइक हुई तो थम्स अप दें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन प्रेस करके ऑल पे क्लिक करना ना भूलें। बाय बाय।